सहानु भूती को इंगलिश में क्या कहते हैं या आज किस वीडियो में सीख लेती हैं सहानु भूती या समवेधना को इंगलिश में आप सिंपथी कह सकते हैं S-Y-M-P-A-T-H-Y सिंपथी जैसे कि एगर आप ये कहना चाहें कि उसने शोक संत्रिप्त परिवार के प्रती अपनी साहनु भूती वेक्त की तो आप कह सकते हैं she expressed her sympathy to the grieving family या अगर आप ये कहना चाहें कि साहनु भूती के उनके शब्दों ने उसके दर्द को कम करने में मदद की तो आप कह सकते हैं his words of sympathy helped ease her pain अब आप ऐसी ही किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में YouTube पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतु बक्वास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें